श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर, ये कंपनी का नाम लिखा हुआ है। और ये देखिए यहाँ पर सो कॉज नोटिस जो है यहाँ की ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटी ने जारी किया। जो सरकार का मानक है उसके मानक पर ये जो है क्वालिटी खरी नहीं उतरती है इस कफ सिरप की, जिससे 18 बच्चों की जान गई है। जो केमिकल 1% होना चाहिए वो 48 से 50% है, इसलिए उनकी गुर्दे फट गए, उनके फेफड़े फट गए, उनके मल्टीपल ऑर्गन फेलियर हो गए, सारे अंग काम करना बंद कर दिए। 4 साल के बच्चे से कम के बच्चों को नहीं लेना था और आपने ये उस सिरप में क्यों नहीं लिखा? इस फैक्ट्री के श्रीसन फार्मास्यूटिकल के मालिक डॉक्टर जी रंगनाथन, ये आपसे सरकार पूछ रही है तमिलनाडु की। सुंगुवरचित्रम कांचीपुरम की ये वही जहरीली फैक्ट्री है जहां की सिरप से 18 बच्चों ने दम तोड़ दिया है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा के, बैतूल के बच्चे तड़प तड़प कर कहीं नागपुर तो कहीं जबलपुर, कहीं अलग अलग जगहों पर अपनी जान हार बैठे हैं। उनके घर वाले रो रहे हैं। किसी के घर वालों ने पत्थर पूजा, किसी के घर वालों ने कुछ किया, जतन किया, सपने देखे अपने बच्चों के लिए, तब जाकर उन्होंने फैमिली प्लानिंग की, उनके बच्चे हुए। और आज इस फैक्ट्री के कफ सिरप ने उनकी जान ले ली। जान जाए भी क्यों ना, ये फैक्ट्री नहीं है, ये मौत का घर है। इतनी लापरवाही से ये चल रहा है कि इसे मैं फैक्ट्री नहीं, इसे घर जैसा ही कहूँगा, वो भी भूतिया घर। देखकर ही आप समझ सकते हैं। बहरहाल जो तमिलनाडु का ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट है उसने सो कॉज नोटिस दे दिया है 7 दिनों का। अगर 7 दिन के भीतर जवाब नहीं दिया जाता है, मालिक सामने नहीं आते हैं, तो सीनियर ड्रग्स इंस्पेक्टर की तरफ से कहा गया है कि हम जो है कड़ी कार्रवाई करेंगे। इसमें क्या लिखा है, ये एक एक शब्द महत्वपूर्ण है। ये एक एक शब्द पूरे मध्य प्रदेश के लोगों के लिए महत्वपूर्ण है कि आखिर तमिलनाडु सरकार इस मामले में क्या कर रही है, ये जानने के लिए। देखिए, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 जो है उसके तहत ये रूल बताए गए हैं। कहा गया है इसमें कि बैच नंबर 13 जिसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट 5/2025 थी, एक्सपायरी डेट 4/2027 थी, किससे? श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की, नंबर 787 जो इसका पता है बेंगलोर हाईवे में, उस जो है सुंगवरचित्रम मथुरा में जो ये फैक्ट्री है, यहाँ के लिए हम नोटिस तामील कर रहे हैं। और इस नोटिस में कहा गया है, क्या कहा गया है कि द सैंपल हैज़ बीन डिक्लेयर्ड एज नॉट स्टैंडर्ड क्वालिटी बाय गवर्नमेंट। जो सरकार का मानक है उसके मानक पर ये जो है क्वालिटी खरी नहीं उतरती है इस कफ सिरप की, जिससे 18 बच्चों की जान गई है। इसमें कंटेन्स डाईएथिलीन ग्लाइकोल 48.6%। जो केमिकल 1% होना चाहिए वो 48 से 50% है, इसलिए उनकी गुर्दे फट गए, उनके फेफड़े फट गए, उनके मल्टीपल ऑर्गन फेलियर हो गए, सारे अंग काम करना बंद कर दिए। अ कॉपी ऑफ टेस्ट रिपोर्ट इनक्लोजर हियर विद द रेडी रेफरेंस एज पर सेक्शन। इसकी एक कॉपी दे दी गई है, ये बताया जा रहा है। हेंस डॉक्टर जी रंगनाथन, प्रोपराइटर कम मैन्युफैक्चरर केमिस्ट ऑफ MS श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर नंबर 787, जो ये डॉक्टर जी रंगनाथन हैं, ये आपको हम बता रहे हैं कि required to offer their explanation so as why legal action should not be taken of the contravention of section 18A1 RW section 17 AE। डॉक्टर जी रंगनाथन, आप बताइए कि हम आपके खिलाफ एक्शन क्यों ना लें। अगर आप हमको ये नहीं बताने में सफल होते तो हम बड़ा कदम उठाएंगे। Further, the sample is misbranded for having not affixed the warning on the label of the container that fixed dose combination shall not be used in children below 4 years of age। 4 साल के बच्चे से कम के बच्चों को नहीं लेना था और आपने ये उस सिरप में क्यों नहीं लिखा? इस फैक्ट्री के श्रीसन फार्मास्यूटिकल के मालिक डॉक्टर जी रंगनाथन, ये आपसे सरकार पूछ रही है तमिलनाडु की। फर्दर द फर्म इज रिक्वायर्ड फर्निश फॉलोइंग पर्टिकुलर एज पर सेक्शन 18B के तहत 1940 के एक्ट के तहत आप क्या करिए? ट्रस्ट जेरॉक्स कॉपी ऑफ द ड्रग लाइसेंस की अपनी कॉपी लाइए। नेम एज फादर नेम रेसिडेंशियल एड्रेस, अपना एड्रेस लाइए फर्म का,
4 जगहों पर विस्तार न्यूज गया और पूरी फर्म की सारी जगह फर्जी निकली। 5वीं जगह ले देकर ये मिली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ड्रग एंड कंट्रोल डिपार्टमेंट तमिलनाडु का पहुंचा था। टोटल क्वांटिटीज ऑफ सब्जेक्ट ड्रग मैन्युफैक्चर, आप सारी क्वांटिटी बताइए कि आपने कितनी बनाई है। डिस्ट्रीब्यूशन डिटेल दीजिए, सबकी जेरोक्स कॉपी दीजिए, मास्टर फार्मूला दीजिए कि किस फार्मूले के तहत आप बनाते हैं। इसके साथ ही बैच मैन्युफैक्चरिंग रिकॉर्ड सब्जेक्टेड ड्रग दीजिए, बैच कब बना था, क्या हुआ था इसका बताइए। बैच पैकेजिंग का रिकॉर्ड दीजिए, कब पैकिंग किया था आपने, कब भेजा था। इसके साथ ही एनालिटिकल रिपोर्ट, फिनिश प्रोडक्ट की एनालिटिकल रिपोर्ट सबमिट करिए। सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस ऑफ रॉ मटेरियल को कहीं एनालिसिस कराया था, कहीं चेक कराया था, इसका भी सबूत दीजिए। परचेज इनवॉइस एनालिटिक रिपोर्ट रॉ मटेरियल रजिस्टर ऑफ प्रोपिलीन ग्लाइकोल बी नंबर नील यूज्ड ऑफ द मैन्युफैक्चरिंग सब्जेक्ट। ये आप साबित करिए कि आपने प्रोपिलीन ग्लाइकोन जो है नहीं यूज किया था, जो खतरनाक मटेरियल थे उनको यूज नहीं किया था, और किया था तो कैसे किया था, ये सब कुछ बताइए। स्पाइसमैन लेवल ऑफ द सब्जेक्ट ड्रग दीजिए, डिटेल ऑफ पैकिंग मटेरियल दीजिए, क्या क्या मटेरियल से आपने सिरप बनाए थे कि 18 बच्चों की जान गई, ये बताइए। मध्य प्रदेश सरकार ने लेटर लिखा था, उसके बाद से तमिलनाडु सरकार ने 24 घंटे का वक्त लिया तमाम सैंपल लेने में और 48 घंटे के भीतर तमाम कार्रवाई की है। स्टेबिलिटी स्टडीज डाटा एंड रिपोर्ट ऑफ द सब्जेक्टेड ड्रग आप दीजिए, सारा कितना डेटा है। डिटेल ऑफ द मोड ट्रांसपोर्ट एंड पेमेंट डिटेल, कहाँ कहाँ भेजा है और पेमेंट डिटेल सरकार के पास सौंपिए वरना दिक्कत आ जाएगी। द फर्म इज ऑल्सो रिकॉल द सब्जेक्ट ड्रग फ्रॉम द पर्सन ऑफ होम सोल्ड, किसे बेचा, कहाँ स्टॉक किया, ये सब कुछ दीजिए। द रिप्लाई इज द रिगार्ड शुड रीच द अंडरस्टैंडिंग विद इन 5 डेज। 5 दिन के अंदर आपको ये सारी चीजें जवाब दे देनी है। अगर आप जवाब नहीं देते तो देयर इज नो एक्सप्लेनेशन टू ऑफर एंड फर्दर एक्शन डीम्ड फिट विल बी टेकन विदाउट फर्दर नोटिस। हम बिना किसी नोटिस के आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। सीनियर ड्रग इंस्पेक्टर कांचीपुरम जोन चेन्नई 06, ये उनके हस्ताक्षर हैं। टू मिस्टर डॉक्टर जी रंगनाथन, कहाँ छिपे रंगनाथन जी, सामने आइए, 18 बच्चों की मौत का जवाब दीजिए और ये सारे सरकार के सवालों का जवाब दीजिए। श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर डॉक्टर जी रंगनाथन, आपको आना पड़ेगा सामने और जवाब देना पड़ेगा कि आखिर 18 बच्चों की जान आपने कैसे ली है, कैसे आपने उनको तड़पा तड़पा कर मारा है, ये बताना होगा। ये तमिलनाडु सरकार भी चीख चीख कर पूछ रही है, मध्य प्रदेश सरकार भी चीख चीख कर पूछ रही है, और आपका अपना चैनल विस्तार न्यूज़ अपने मध्य प्रदेश के तमाम जितने भी लोगों की जान गई है उनके बिहाफ पर और देशवासियों के बिहाफ पर आपसे पूछ रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट दुर्गेश साहू के साथ नितेश गर्ग, विस्तार न्यूज़।